आजा आजा उरे आजा ये लैब का नाम खड़े हो जाओ पूरा नाम मान दो एड्रेस तो वो है नंबर 275 ऊपर ऊपर एड्रेस लिखा है ऊपर नंबर आ जाओ आ जाओ रे हाथ से डालो भैया अलवर सॉल्यूशन है। यहाँ 30,000 का एग्जाम हुआ था टाइपिंग का और बच्चों के साथ बहुत बड़ा अत्याचार हुआ है। टैब का बटन इन्हें किसी ने कुछ नहीं बताया कि टैब दबाना है नहीं दबाना है। कुछ बच्चों ने टैब का बटन दबाया और उनकी स्क्रीन उठ गई और किसी ने एंटर का कुछ नहीं बताया कि कैसे क्या करना, कोई इंस्ट्रक्शन नहीं दिया। वो बच्चे ऐसे ही आ रहे हैं, अभी आधे बच्चे अंदर ही फंसे हुए हैं और उनसे जबरदस्ती उनसे सिग्नेचर करवाए जा रहे हैं और फोर्स की धमकी दे रखे हैं। आधे बच्चे अंदर फंसे और सभी बच्चों किसी को फर्स्ट वाली शिफ्ट का पेपर किसी का भी नहीं हुआ है। सेकंड वाले का बच्चों का एग्जाम स्टार्ट का टाइम होने वाला है पर किसी की एंट्री नहीं हुई अभी तक। 11:30 बजे स्टार्ट होनी थी सेकंड वाली एंट्री, इसकी अभी तक एंट्री नहीं हुई है। सभी बच्चे रोड पे आप देख सकते हैं। ये साकेत में पड़ती है, एल्बर्ट असेसमेंट सेंटर साकेत पड़ता है। इसकी ये देख दो, ये नाम दिखा दो, ये दरवाजा दिखा दो।